आया है और मैं मोहित मृगी से भागती चली आई हूँ और तुमने मुझे अपनी बाहों में कस लिया तो मैंने डूब कर कहा, कनु मेरा लक्ष्य है, मेरा आराध्य है, मेरा गंतव्य है। पर जब तुमने दुष्टता से अक्सर सखी के सामने मुझे बुरी तरह छेड़ा है, तब मैंने खींच कर कहा, आंखों में आंसू भर कर, शब्दे खा खा कर सखी से कहा है, कान्हा मेरा कोई नहीं, कोई नहीं। मैं कसम खाकर कहती हूँ, मेरा कोई नहीं है। पर दूसरे ही क्षण जब घनघोर बादल उमड़ आए हैं और बिजली तड़पने लगी है और घनी वर्षा होने लगी है और सारे वनपथ धुंधलाकर छिप गए हैं, तो मैंने अपने आंचल में तुम्हें दुबका लिया है। तुम्हें सहारा दे देकर अपनी बाहों में घेर गांव की सीमा तक तुम्हें ले आई हूँ। और सच सच बताऊं तुझे कनू सांवरे, कि उस समय मैं बिल्कुल भूल सी गई कि मैं कितनी छोटी हूँ और तुम वही कान्हा हो जो सारे वृंदावन को जल प्रलय से बचाने की सामर्थ्य रखते हो, और मुझे केवल यही लगा कि तुम एक छोटे से शिशु हो, असहाय वर्षा में भीग भीग कर मेरे आंचल में दुबके हुए। और जब मैंने सखियों को बताया कि गांव की सीमा पर चितवन की छाह में खड़े होकर ममता से मैंने अपने वक्ष में उस छौने का ठंडा माथा दुबकाकर अपने आंचल में उसके घने घुंघराले बाल पोंछ दिए, तो मेरे उस सहज उद्गार पर सखियाँ क्यों कुटिलता से मुस्काने लगी, यह मैं आज तक नहीं समझ पाई। लेकिन जब तुम्ही ने बंधु तेज से प्रदीप्त होकर इंद्र को ललकारा है, काली की खोज में विशैली यमुना को मर्थ डाला है, तो मुझे अकस्मात लगा है कि मेरे अंग अंग से ज्योति फूट पड़ रही है। तुम्हारी शक्ति तो मैं ही हूँ, तुम्हारा संबल, तुम्हारी योग माया, इस निखिल पारावार में ही परिव्याप्त हूँ, विराट हूँ, सीमाहीन, अदम्य, दुर्दांत। किंतु दूसरे ही क्षण जब तुमने विसलता कुंज में गहराती हुई गोधुल वेला में आम के एक बौर को चूर चूर कर धीमे से अपनी एक चुटकी में भरकर मेरे सीमांत में बिखेर दिया, तो मैं हतप्रभ रह गई। मुझे लगा इस निखिल पारावार में शक्ति सी, ज्योति सी, गति सी फैली हुई है। मैं अकस्मात सिमट आई हूँ, सीमा में बंध गई हूँ। ऐसा क्यों चाहा तुमने कान्हा? पर जब मुझे चेत हुआ तो मैंने पाया कि हाय सीमा कैसी! मैं तो वह हूँ जिसे दिग्वधु कहते हैं, कालवधु। समय और दिशाओं की सीमाहीन पगडंडी पर अनंत काल से अनंत दिशाओं में तुम्हारे साथ साथ